भाई सबको मेरी राम राम। और आज हम जा रहे हैं श्रीनगर बाइक पे और फोकलैक लगवाने के लिए करोल बाग। और मैं पहले पता कराया था कि इसका प्राइस क्या होगा। और आगे चलते हैं बाइक पे और बाकी बाइक पे बातें करेंगे जाके। और ओके, थैंक यू। चलते हैं करोल बाग और ये है मेरी सिटीजन बाइक। और सबको मेरी राम राम। और यहीं से शुरुआत करते हैं और जाते हैं और वहीं चल के आपको बताएंगे कितना प्राइस लगेगा। और लिए लेट्स गो। अब मौसम भी बढ़िया हो गया, थोड़ा सा हल्की हल्की धूप निकली हुई है और थोड़ी ठंड भी थोड़ा कम हो रही है। और यहीं से हम निकलेंगे बिल्कुल सीधा। और ये यहीं से आगे से लेंगे राइट। ये सबसे खूबसूरत पार्क है, ये मैंने कई बार बताया हुआ आपको। और यहीं से अब निकलेंगे मायापुरी की तरफ। और यहीं से आगे से लेंगे लेफ्ट मायापुर की तरफ। और तो आगे तो रस बड़ा ज़्यादा ढूंढ रही है। ग्रीन हो गया, हम केसी नगर के अंदर आ रहे हैं। केसी नगर की तरफ से मायापुरी का पार हो गया और यहीं से हम बिल्कुल स्ट्रेट लेके जाएंगे सीधा सीधा करोल बाग। करोल बाग में काफ़ी सारी दुकानें पर आए हैं और मैंने जैसे यूट्यूब में भी सर्च की देखा था, एक भैया जी की है एक SK करके नाम है, वो आजकल आता है। और वहाँ चलते हैं भैया जी की दुकान पे, पहले उससे पता करेंगे क्या प्राइस है। तो अच्छा लगा तो मैं लगवा लूँगा। वो 20 वाट की होगी, वो 2 होगी। पता नहीं पिछली बार बता रहे थे, पता नहीं 500 रुपये की 2 है। तो लगवाई के कितने पैसे लगेंगे लगा लू के तो वहीं पर ही पता चलेगा। पहले मैं ये वाली बाइक पे लगाऊंगा, सिटीजन बाइक पे अच्छी लगी तो फिर मैं SP बाइक पे भी लगवा लूँगा। तो रात को जैसे जाते हैं कोई अंधेरा वगैरह बड़ा होता है, इसमें कोई लाइट वगैरह इतनी खास है नहीं सिटीजन बाइक में। हर कोई लगवाता रहता है, जैसे चाहे बड़ी बाइक हो हर किसी को लगवानी ही पड़ती है। ये आ गया मानसूरा का गार्डन, लेफ्ट पड़ेगा आपको और हमने जाना है बिल्कुल सीधा। कीर्ति नगर आगे निकल के जाएगा, लेफ्ट की तरफ मुड़ेंगे और कीर्ति नगर खत्म होगा, फिर आगे का फ्लाईओवर चलेंगे, फिर सीधा शादीपुर की तरफ चलेंगे। ये मोती नगर है लेफ्ट साइड, देखिए यहीं से लेफ्ट मुड़ेंगे और यहीं से बिल्कुल सीधा। आगे से राइट होंगे तो ये सामने
वाले फ्लाईओवर पे चढ़ेंगे। आगे से राइट और लेफ्ट को। यहीं से जाएंगे सीधा आगे फ्लाईओवर। यहाँ पे कार का शोरूम है फर्स्ट क्लास। ये बिल्कुल लेना हमने सीधा फ्लाईओवर की तरफ। यहाँ भी थोड़ी सी छोटी सी रेड लाइट होती है पैदल चलने वालों के लिए। अभी तो ग्रीन हुई पड़ी है। चलो चलो ये रहा फ्लाईओवर। चढ़िए फ्लाईओवर के ऊपर सीधा। ये हो गया फ्लाईओवर खत्म। अब हमने लेना है बिल्कुल सीधा तो आज हम शादीपुर के एंटर कर रहे हैं और पटेल नगर की तरफ। ये सीधा सीधा सड़क जाती है करोड़ बाग की तरफ। तो यहाँ पर ज़्यादा रश वगैरह ही बहुत होता है। चलो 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 ये आ गया मेट्रो स्टेशन शादीपुर का। और यहीं से निकलेंगे सीधा एक और मेट्रो स्टेशन है। सीधा मेट्रो स्टेशन नीचे और आगे हमने थोड़ी सी और आगे जाना है और आगे जाके से हम मुड़ेंगे लेफ्ट की तरफ और सीधा करोड़ बाग आएगा। और ये हम जाना है पटेल नगर से मेट्रो स्टेशन है। ये बिल्कुल सीधा जाना हमने तो। आगे जो रेड लाइट देख रही है आपको बिल्कुल यहीं से सीधा जाके आगे मतलब लेफ्ट मुड़ेंगे तो सीधा करोड़ बाग की तरफ निकल जाएगी वो। तो आगे चल के आपको दिखाते हैं। यहाँ पर थोड़ा रश वगैरह भी बहुत होता है। तो चलो चलो लेफ्ट को। आगे से लेंगे लेफ्ट। यहीं से बिल्कुल लेफ्ट। एक्सपोर्ट सीधा ये जा रही है रोड सीधा मेट्रो स्टेशन बिल्कुल सीधा। जो आगे वाला आ रहा है आगे आपको करोड़ बाग निकल पड़ जाएगा। तो हम
हमने जाना है झंडे वाले की तरफ से, जो एक जाना है टी पॉइंट आपको दिखाएंगे, वहाँ से हम लेंगे सीधा, वहाँ दुकान आ जाएगी तो वहीं से हम लगवाएंगे। ये है मेट्रो स्टेशन। यह आ गया राजेंद्र प्लेस, मेट्रो स्टेशन है। और हमने बिल्कुल है ना सीधा कार वाला भी पता नहीं क्या कर रहा है। चलिए लेट्स गो। कितना रश है यार, ट्रैफिक ही ट्रैफिक। ये आ गया गुरु रविंदर दास मार्ग से, बिल्कुल सीधा लेना है हमने। चलिए लेट्स गो। ये आ गया करोल बाग का मेट्रो स्टेशन। ये छोटी सी रेड लाइट होती है पैदल चलने वालों के लिए, तो हमने तो बिल्कुल सीधा जाना है। यहाँ होता है बहुत ज़्यादा रश, नीचे मॉल वाला भी बना हुआ है। हमने कोई भी जैसे है ना कपड़े लेने हैं तो यहीं से टी पॉइंट है, यहीं से जा सकते हैं। और हमने तो थोड़ा काम कराना है, फोक लाइट लगवाने, तो उसका रास्ता थोड़ा अलग है। तो आगे से झंडे वाले की तरफ से राइट मुड़ेंगे, मतलब लेफ्ट मुड़ेंगे। तो आपको दिखाते हैं आगे से। जब यहाँ से भी जा सकते हैं, जिन्होंने पैंट वगैरह लेनी है, कोई भी शॉपिंग वगैरह करनी है तो ले सकते हैं। चलो चलो, ग्रीन हो गई है भाई साहब। ये हमने लेना है सीधा। ये भी रास्ता करोल बाग का ही है। हमने ना लेफ्ट लेना है। ये देखिए कार वाला भी देखो, बिल्कुल सीधा जाना है। डीकैथलॉन का भी यहाँ पर शोरूम वगैरह है, अगर जैकेट वगैरह कोई लेनी है आपने ले सकते हैं। नॉर्थ प्लेस बिल्कुल सीधा है। आगे से जो है ना सड़क आ रही है, वहीं से लेफ्ट लेना है। वो यहीं से और ये वाली है, आगे से यहीं से लेफ्ट। ये आ गया भाई साहब, और आगे से राइट लेना है। ये आ गया, आपको देखो कितनी यहाँ बाइक लेके आना भी बड़ा वो है, बहुत रश होता है यहाँ, पार्किंग की बहुत दिक्कत है यहाँ। और हम गली में से निकलेंगे।
राइट की तरफ। हमने लेना राइट, ये आ गया। आगे से करेंगे लेफ्ट से, गली में जाएंगे। ये आ गई। ये स्केटी भैया जी। ये है स्टेडी भैया जी। चलो अंदर चलते हैं, पता करते हैं। ये लाइट लगा लिया, फोक लाइट। और भैया निकालना है भाई। चलते हैं, काम तो हो गया। आप देखें अच्छी चलती है, ये बटन लगा दिया हुआ है। तो बाकी तो आगे चला के देखेंगे लाइट कैसे रात को। ये यहाँ भीड़ बड़ी होती है। तो यहाँ ना हर तरह के लोग हैं। जैसे कि ये मेरी दुकान है, ये वो है। आपने जिस बंदे से लगवाने ना पूरा पता करके आए, नहीं तो वो आपको वैसे ना लगवाने कहीं और से भी आप कहीं और से लगवा लेंगे। और मैंने भी ये देखा हुआ, ये भैया जी तो नजर आ नहीं रहे, जैसे यूट्यूब देख के आया था मैं। बाकी चलो अब लाइट लग गई है, 2000 रुपये इसकी आई है फिटिंग लगा के। बाकी वो रात को चलाएंगे तो पता चलेगा रोशनी। 4 को इसके 4 आएंगे, येलो होगी, वाइट होगी, रेड होगी, ये सब कलर आएंगे। मैंने कहा बटन यहाँ लगा दे, उसने वहाँ लगा दिया। और यहीं से निकलेंगे रेड की तरफ। ये गोल चक्कर, ये गोल चक्कर से यहीं सीधे आ सकते हैं। तो इस साइड झंडे वाला है। तो हम झंडे वाले दर्शन कर लेता हूँ। और मैंने सोचा जैसे अब यहाँ आया तो हूँ करोल बाग तब झंडे वाले तब चलते हैं, तो दर्शन करके जाते हैं। तो ये लेफ्ट साइड मुना वाला झंडे वाला आ जाएगा। ये क्या हुआ, आज बंद किया हुआ है। ये इधर से झंडे वाले का रास्ता है। लगता है कोई आज कोई प्रोग्राम वगैरह हो रहा है यहाँ। रास्ता कहीं बंद तो नहीं है क्या, देखना पड़ेगा। ये बिल्कुल सीधा जाता है झंडे वाली तरफ। आज तो लगता है टेंट लगा हुआ है। खुला हुआ निकल जाएगा। चलो भाई साहब निकल जाओ। रास्ता तो है वहां जाने के लिए। ओ भैया चलो चलो चलो। लगता है आज प्रोग्राम हुआ।
ये आ गया पहला गेट है झंडे वाले का मंदिर का। हमने दूसरी तरफ जाना पार्किंग वाले की तरफ, पार्किंग लगाएंगे आराम से। अरे भैया बंद किया हुआ यहाँ से क्या यार। भैया यहाँ से जो बंद ही करता ना अंकल, वहाँ बंद है सारा। वो भैया वहाँ बंद है सारा आगे। नहीं खुला है। तो ये तो बीच में आ गया ना। ये अभी हटा रहे हैं, ऐसे निकल जाओ। चलो भाई साहब, कहाँ से निकलना पड़ेगा भाई साहब, बीच में आ गया। आज तो भैया बहुत दिक्कत हो रहा भाई। वाह भाई, आज तो बड़ा झंझट वाला खेल हो गया। रास्ता जाम किया हुआ है। आगे पार्किंग आ जाएगी। ओ भैया साइड हो यार, ये है झंडे वाला मंदिर। पुलिस वाला आ गया देखने का, और हम पार्किंग लगाएंगे। ये राइट साइड पार्किंग है। ये आ गया, ये गेट है। जैसे यहाँ पार्किंग के लिए लगा देते हैं कोई सही जगह से, कोई गाड़ी भी ना शेरा खाने का। ये आ गया झंडे वाला। ये है मंदिर झंडे वाला, और यहीं पर हम सब उतारते हैं। करनी है झंडे वाले के, और पहले लाइट लगवाते हैं ये, और मैंने सोचा यार झंडे वाले दर्शन करने हम चलते हैं यहीं से। लेट्स गो। मंगलवार को यहाँ बड़ी भीड़ होती है, वो मंगलवार और शनिवार, और आज इतनी भीड़ है, वीरवार आज तो। शुक्रवार के दिन मुझे लगता है भीड़भाड़ होती है। टेम्पू भाई साहब आ रहे हैं, चलो भाई चलते हैं यहीं से। और कहीं यहाँ से बंद ना हो। पहले भी बड़ी मुश्किल से आए हैं यहीं से, हमें रास्ता ब्लॉक किया होगा। और चलते हैं। जय मां शेरावाली। छोटा बच्चा आ गया था बीच में। ये सड़क कभी भी नहीं, ये भी बनी काफी साल हो गया, ऐसे टूटी फूटी है जी। मेरा ख्याल है पता नहीं रास्ता खुला नहीं खुला, देखते पाइप लगाया हुआ था आगे, रास्ता बंद गया होगा। चलो इससे ही निकल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई, बड़ा झंझट है आज तो। चलो माता रानी के दर्शन तो हुए हैं, कोई टेंशन नहीं है। ये लगे गया मां शेरावाली मां का द्वार।
चलो भाई यहीं से घूमते हैं। हाँ भाई यहीं से आ जाना ना, जिससे हमें आना होता है। यहीं से राइट की तरफ निकलते हैं। भीड़ कितनी है भाई साहब। चलो लेट्स गो राइट। यहीं से निकलेंगे। चलो भाई साहब चलो चलो। ये है झंडे वाले का रास्ता है, यहीं से जब भी किसी आना आ सकता है। मोबाइल पे लगा पड़ा बताऊँ मैं। चलो हम आ गए हैं, घर की तरफ जा रहे हैं अब करोल बाग से। तो लाइट वाला भी तो टेस्टिंग वाला जो रात को करूँगा कितनी रोशनी है उसकी एक अलग से वीडियो डालेंगे। तो चलते हैं सीधा। लेट्स गो। पता नहीं HJ करके क्या रहा लाइट है, तो मेरे को इतना अभी इसका पता नहीं है कैसे निकलती है क्या है, बाकी तो चला के पता चलेगा। इसकी पता है कि डुप्लीकेट भी आती है HJJ नाम भी पता नहीं। लाइट हो गई है भाई साहब। तरफ आ गए हैं, फिर आगे निकलेंगे कीर्ति नगर की तरफ। आज फतेह नगर दोपहर का बहुत रश वगैरह होता है यहाँ, बहुत ज़्यादा। गर्मी भी बहुत हो गई है, अब दोपहर निकलेगी या धूप। बस वाला भी पता नहीं कहाँ है। चलो चलो चलो। ये क्या रास्ता है, दिल्ली में ट्रैफिक ट्रैफिक। ग्रीन हो गई है बहुत ही, मजा आ गया। नगर की तरफ चलते हैं, ग्रीन हो गई है लाइट। शादीपुर पार करेंगे, कीर्ति नगर का पूरा ही होगा चलेंगे। यहाँ भी समझ कर निकलना पड़ता है। चलो चलो चलो। लेट्स गो। ये आ गया पेट्रोल पंप, हमें तो नहीं चाहिए अभी, सीधा निकलेंगे फ्लाई ओवर के ऊपर। कीर्ति नगर है रूपए। यहीं से आगे से निकलेंगे लेफ्ट।
भाई यहीं से अंदर जाएंगे, आ गया कीर्ति नगर। चलो भाई साहब लेफ्ट, कीर्ति नगर अब खत्म हो गया है, थोड़ी सी दूर है, फिर हम अपने आ जाएंगे मायापुर की तरफ, वो लोग खत्म करेंगे, यहीं से बिल्कुल लेंगे सीधा मायापुर की तरफ। रेड लाइट हो रही है अभी तो गाड़ी सीधा रुकते हैं, रेड लाइट हो रही है। ग्रीन नहीं होने वाली अभी, थोड़ी देर हो गया। यहाँ में चलान बड़े काट लेते हैं। चलो भाई पहले ही बहन से पीछे हॉर्न मानता है। इनसे देंगे राइट, सीधा। भाई ब्लॉग अच्छा लगा और लाइक और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना। और जहाँ से ये ख़त्म किया था, स्टार्ट किया था, वहीं से ख़त्म करेंगे, निकलते हैं यहीं से। तो लेफ्ट को ये आ गया वही पार्क खूबसूरत, और आगे जाके ब्लॉग खत्म करेंगे। और बाकी इसकी जो टेस्टिंग वगैरह ना मैं शाम को करके करूँगा। वो इसकी लाइट कैसे आ रही है, और आगे चलते हैं। ओके गाइस, थैंक यू। एंड ये लाइट लगी हुई है, ये है दोनों थिंग्स। और इसको मैं जला के देखता हूँ, ये जल गई, देखिए। ऊपर करेंगे तो रेड है, येलो, ये होगी, ये बंद होगी।